आप लुकात छीलनी है। माँ मैं लुकात खाना चाहता हूँ। पहले अपना स्कूल बैग तो रखो। आओ पहले अपना बैग रख के आओ। माँ मैं शूटर की तरह लगता हूँ। आम मटर शूटर की तरह नहीं लगते, आप तो शॉटगन की तरह नजर आते हैं। जाओ जाके अपना होमवर्क मुकम्मल करो।